किया है, बट मैं आज पिक के छत के ऊपर उतरने वाला हूँ और ऐसा कैंपिंग करने वाला हूँ कि भाई जो कैंपिंग देख के और लोग कैंपिंग करना ही बंद कर दे, ऐसा कैंपिंग। यानी कि अभी लूट उट हो चुका है, अभी फिर से छत के ऊपर उतर के चला गया मैं और यहाँ पे एक बंदे को नॉक कर दिया। नीचे की तरफ एक और बंदा था, बट मारते मारते उसने वॉल लगा लिया। मजे की बात क्या है कि वो बंदे ने यहाँ छत के ऊपर 2 बंदे को नॉक करा हुआ था, उनका किल मैंने चुरा लिया और फिर से मैं सेंटिनो बन के नीचे उतर गया और मेरे को बंदे दिखते हैं भाई, दोनों को क्या ही हेडशॉट मार देता हूँ। अब बताओ कैंपिंग करेगा कोई?